तो आज हम सभी बच्चों से पोएम सुनेंगे और सभी बच्चे आकर बारी बारी से पोएम सुनाएंगे। आओ। बंदर मामा पहन पजामा, ठुमुक ठुमुक ससुराल चले, सिर पर टोपी गले में टाई, हाथ में लिए रुमाल चले। वाह वाह, ताली बजाओ ताली बजाओ। अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज मेक्स अ मैन हेल्दी वेल्दी एंड टू वाइज। शाबाश शाबाश, बहुत अच्छी पोएम। चलो इधर से। प्यारे बादल आओ ना, आकर जल बरसाओ ना, गर्मी से है हाल बुरा, ठंडक तुम दिलाओ ना। प्यारे बादल आओ ना, आकर जल बरसाओ ना, गर्मी से है हाल बुरा, ठंडक तुम दिलाओ ना। हाँ बहुत अच्छे। गर्मी से हाल सबका बुरा है ना। चलो। Oh God, oh my God, keep me under your sight, give me a good life, give me the mind to think what is wrong and what is right. वेरी गुड वेरी गुड। चलो इधर से लड़कियाँ आएंगी। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डल जाएगी, बाहर निकालो मत जाएगी। शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया। तितली उड़ी बस पे चढ़ी, सीट न मिली, रोने लगी, ड्राइवर का आज मेरे पास, तितली बोली हट बनना। शाबाश शाबाश। चलो आओ। सुंदर आसो जिलाम, कितना रंग रंगीलाम, सबके मन को भाताम, सबका जी ललचाताम। वाह वाह, सबका जी ललचाता है कि नहीं। शाबाश। विमल इंदु की विशाल किरण प्रकाश तेरा बता रही है, अनाथि तेरी अनंति माया, जगत को लीला दिखा रही, प्रसार तेरी दया कितना ये देखना हो तो देखे सागर, तेरी प्रशंसा का राग प्यारे तरंग मलाई गा रही, तुम्हारे स्मित हो जिसे नहीं रखना। शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया पोएम। चलो इधर से आओ। शाबाश। काली कोई बोल रही है, डाल डाल पर रो रही है, कूं कूं करके सुनाती, कभी नहीं मेरे घर आती। चलो बहुत बढ़िया। चलो इधर से आओ इधर। गुड मॉर्निंग एजेंट इरफान, पेंसिल एंड क्रेयॉन्स, इरेजर एंड पेपर, रीडिंग बुक्स टू, गुड मॉर्निंग स्कूल हैज बिगन। शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया। चलो। तिरंगे को लिया आपने, विजय ने कसम उठाए है, झुकने ना देंगे हम तुझको, हम भारत के वीर सिपाही हैं, जब वक्त आया मिटने का वीरों गवाए हैं, कुछ याद उन्हें भी कर लो जो न लौट कर घर आए हैं। शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो। शाबाश शाबाश। हाथी राजा कहाँ चले, सूढ़ हिला के कहाँ चले, मेरे घर भी आओ ना, हलवा पूड़ी खाओ ना, आओ बैठो कुर्सी पे, कुर्सी बोली चटर पटर। हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो इधर आओ आओ आओ। लाला जी ने केला खाया, केला खा के मुंह पिचकाया, मुंह पिचका के कदम बढ़ाया, कदम के नीचे छिलकाया, लाला जी गिरे धड़ाम, मुंह से निकला हाय राम चिल्लाते हैं, लो पिघलाते हैं। वाह वाह वाह। चलो इधर से आओ, जल्दी आओ। मुन्ना की मोटर के अंदर। नहीं याद तो दूसरा सुना दो। काली कोयल बोल रही है, डाल डाल पर डोल रही, कुंकू की सुनाती, कभी नहीं मेरे घर आती। शाबाश शाबाश। चलो इधर से। मैं मुन्ना लाई हूँ, देश के सिपाही हूँ, आओ मेरे संग बोलो जय हिंद जय भारत। हाँ शाबाश शाबाश, बहुत अच्छी पोएम। क्यों रूठी हो गुड़िया रानी, खा लो लड्डू पी लो पानी, अच्छे बच्चे जिद नहीं करते, बात मान लो बिटिया रानी। शाबाश शाबाश, अच्छे बच्चे जिद नहीं करते। कुछ रंगे भरे फूल, कुछ खट्टे मीठे फल, थोड़ी बांसुरी की धुन, थोड़ा जामुन का जल, कोई लाके मुझे दे दे। हाँ तुमको दे दे, है ना, ऐसा ही है। चलो शाबाश। हाँ शाबाश। उठो लालिया बाकी खोलो, पानी लाई मुँह धुलो, बीती रात कमल दल फूले, उनके ऊपर भरो डोल, चिड़िया चाकुटी पेड़ों पर बहने लगी हवा बहुत सुंदर। शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो। हमको दो ये वरदान प्रभु, अपना कर्तव्य निभाए, हम जनहित जन सेवा निरत रहे, दुखियों की व्यथा मिटाए, हम पीड़ित शोषित प्यासे जन को पानी देना, भूखे को भोजन करवाना, पीड़ित शोषित की पीड़ा सब पर निजी दिल लुटाए, हम जो भटक रहे निज राह छोड़ उनको सन्मार्ग दिखाए, हम सत्य न्याय पथ पर चलकर जग में कीर्ति कमाए हम। शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया। चलो आओ। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। शाबाश शाबाश शाबाश। हिंदी है भाव की गंगा, बातें स्मरण रजा रहे हैं, मातृभूमि की ही भांति हमको इससे प्यार है, इसमें गीत निराले मिलते, नई कल्पना भरी उड़ाने, कथा कहानी छंद अनोखे, पढ़कर ही इसको पहचाने। शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया। आओ, बहुत से लोग डर रहे हैं कैमरा देख के। आओ।
थाल सजाकर किसे पूजने चले, बराता हिम्मत वाले कहाँ चले, तुम राम नाम का पीताम्बर तन पर डाले, चले झूमते मस्ती से तुम क्या अपना पता है भूल, कहाँ तुम्हारा दीप जले, कहाँ चढ़ेगा माला फूल। चलो ठीक है, ठीक है, चलो आओ। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी, शाबाश। और आगे क्या दो होगा? दिन रखो सड़ जाएगी, हाँ, ये रखो सड़ जाएगी। हाँ, बहुत बढ़िया। शाबाश। आधी आई जोर शोर से, डाला टूटे हैं जोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, कुछ दुख की यह बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। शाबाश शाबाश। तो पोयम वाला यहीं तक सब लोग तैयारी करके आओ, पोयम की अलग अलग पोयम तैयार हो, ठीक है। और सब लोग आए, किसी कोई डरना नहीं है, ठीक है, ठीक।